दोस्तों आज हम आपको दिखाने वाले हैं दुनिया के दो सबसे महंगे कार क्रैश टेस्ट जिससे कंपनीज को करोड़ों का खर्चा आया है। नंबर 1 मर्सिडीज बेंज SLS AMG। मर्सिडीज बेंज एक ऐसी कार है जो लोगों की सेफ्टी को सबसे ऊपर रखती है और इस कार का जब क्रैश टेस्ट किया गया था तो इस कार ने सभी टेस्ट को आसानी से पार कर लिया था। लेकिन टेस्टिंग के दौरान मर्सिडीज ने इस कार के दो असली वेरिएंट्स का यूज किया था जिससे कंपनीज को काफी खर्चा आया था। नंबर 2 लैम्बोर्गिनी मर्सिलागो। इस कार की कीमत लगभग 2.60 करोड़ के आसपास है, लेकिन इस कार को जब फर्स्ट टाइम टेस्ट किया गया था तो इसके आगे का बोनट लगभग पूरी तरह से डैमेज हो गया था, जिसकी वजह से कंपनी को इस पे काफी ज्यादा टेस्टिंग करनी पड़ी थी और इसी चक्कर में कंपनी को करोड़ों का नुकसान हुआ था।